मतलब 2 घंटों में आपको 3 दाने लग चुके हैं। शुक्र है अल्लाह पाक दा। जी जी बिल्कुल। हमारे व्यूवर जो देख रहे हैं पाकिस्तान में, जो हमें देख रहे हैं, तो आप उनको कुछ चराई का तरीका बताएंगे कि चराई कैसे बनाई जाती है, बनाते हैं? खल होंदी है, खल कौन सी? चावल होने, दाल होंदे, अच्छा, सूड़ी होंदी है। सही है। ये एक पक्की चराई के लिए है। पक्की चराई के लिए। और जो अगर झाड़ हम इस्तेमाल करना चाहें तो फिर कैसे बनाएं? गंडा, अच्छा, छान। हाँ जी। बस ठीक है सर, सर थैंक यू सर। ये देखें ये 3 दाने माशाल्लाह दूर से मुझे नज़र आ रहे हैं, मतलब बरकत। 2 लाख निकल गए चाचा। ये देखें दाना लग चुके हैं लाइव। मैं आपको लाइव चाल दिखा दूं। ये वीडियो बनाने के दौरान ये चालू हुई है माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, इस वक्त मैं पहुंच चुका हूं दरिया पे, और ये जगह जो इस जगह का जो एड्रेस है वो मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा। लेकिन हम ये भाई बैठे हैं, भाई ये इंजॉय भी करने के लिए आए हैं और ख़ुद भी शिकारी हैं। तो आज हम इनसे अपडेट लेते हैं, क्योंकि इनको मैंने अपनी आंखों के सामने इनको दाना निकालता देखा है। तो मैंने कहा क्यों ना इनसे व्लॉग भी किया जाए और इनसे थोड़ी सी गपशप भी की जाए। तो आपने इस व्लॉग के एंड तक वॉच करना है। तो आप स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर क्या हाल है? शुक्र है अल्लाह। ठीक ठाक है सर। सर हमारे व्यूअर्स जो देखने हैं, आप उनको पहले अपना तारुफ करा दें और किस जगह से आए हैं आप? असा सुरमणी इलाके से। सुरमनी इलाके से। थोड़ा ना के फयाज पहलवान। फयाज पहलवान। और ये भाई सर आपका? मेरा अल्ताफ गुजरी बस्ती जो है। वो अल्ताफ गुजरों वाली बस्ती से। गुजरी बस्ती जो अच्छा है। अच्छा, आप दोनों दोस्त हैं? ये इंशाल्लाह दोनों दोस्त हैं। अच्छा, शिकार खेलने का भी इकट्ठे जाते हैं या कभी कभी? इकट्ठे जाते हैं। अच्छा सर। सर आप बताएं कि आप यहाँ पे खेलने के लिए किस वक्त यहाँ पहुँचे हैं? 2 बजे। 2 बजे? सही थोड़ा ऊंचा बोलने लगा आवाज। 2 बजे लग गए। अच्छा 2 बजे पहुँचे हैं। अच्छा, ये आज 2 बजे या कल 2 बजे? आज 2 बजे। अच्छा, तो सर आप ये बताएं हमारे व्यूवर्स को कि आपको शिकार कितना हुआ पड़ा है? 3 दाने लग गए। टोटल 3 दाने लगे हैं। अब तकरीबन 5 ऐसे 4:30 हो चुकी है, मतलब 2 घंटों में आपको 3 दाने लग चुके हैं। शुक्र है अल्लाह पाक दा। जी जी बिल्कुल। और उसका साइज़ क्या है, वज़न कितना है अंदाज़ा? 2 किलो, 2.5 किलो, 1.5 किलो। अच्छा, इस वक्त दाने आपके पास पड़े भी हैं? अच्छा ठीक है सर। तो सर ये बताएं कि आप जो मार्शल शिकार बहुत अच्छा आपको हो रहा है, तो आप झाड़ा यूज़ कर रहे हैं? झाड़ा क्या नहीं करे। झाड़ा यूज़ नहीं कर रहे, सिर्फ पक्की चराई खेल रहे हैं? ठीक है। अच्छा, तो अगर हो सके हमारे व्यूवर जो देख रहे हैं पाकिस्तान में, जो हमें देख रहे हैं, तो आप उनको कुछ चराई का तरीका बताएंगे कि चराई कैसे बनाई जाती है? जी आप बताएं, थोड़ा सा 2-3 चीज़ें बता दें कैसे कैसे बनाते हैं। खल होंदी है, खल कौन सी? चावल होने, दाल होंदे, अच्छा, सूड़ी होंदी है। सही है। ये एक पक्की चराई के लिए है। पक्की चराई के लिए। और जो अगर झाड़ हम इस्तेमाल करना चाहें तो फिर कैसे बनाएं? गंडा, अच्छा, छान हाँ जी। ते मिठे चावल। अच्छा हाँ। ठीक है। और ते बिया जड़ा ना डाला। सही है। हाँ, ये झाड़ा बनावना पड़े। सही है। और बड़ा गुतला। अच्छा ठीक है सर। तो अच्छा सर, सर अगर हो सके तो हमें वो शिकार दिखाएं कि आपको जो दाने लगे हुए हैं। तो ये देखें, ये भाई ना अब हमें दाने निकाल के दिखाएंगे जो इनको दाने लगे हुए हैं। बस ठीक है सर, सर थैंक यू सर। ये देखें ये 3 दाने माशाल्लाह दूर से मुझे नज़र आ रहे हैं और इन्होंने मुझे निकाल के दिखाए हैं। अच्छा जी ठीक है सर। तो अच्छा सर ये बताएं आप किस टाइम तक यहाँ पे एंजॉय करेंगे? रात 10 बजे तो। रात के 10 बजे तक? लेकिन मैंने सुना कि यहाँ की जो गेम है वो रात की है। रात दिन खेल रहे, सर्दी निकल बने। अच्छा अच्छा, इंतज़ाम आपने मुकम्मल नहीं किया? अच्छा लगा गया। सही है। शुगले तोड़ आने कोई। ठीक ठीक ठीक। शुगल तोड़ कितना लग गए, 2-4 दाने लग गए। सही। ये यानी कि जो आपको दाने लगे हो ये मतलब बच्चों को खिलाने के लिए हैं बच्चों या बेचने के लिए? बच्चों को। अच्छा ठीक है सर, ठीक है। तो सर बहुत बहुत खुश शुक्रिया आपका कि आपसे हाँ आपने हमें टाइम दिया। तो इंशाल्लाह ज़िंदगी रही तो फिर कभी मुलाकात होगी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 2 लाख निकल गए चाचा। ये देखें दाना लग चुके हैं लाइव। मैं आपको लाइव चाल दिखा दूँ। ये वीडियो बनाने के दौरान ये चालू हुई है माशाल्लाह। क्या हुआ?
वो तेरी आके। तो व्यूअर्स ये देखें दाना मिस हो गया, वीडियो में बना रहा था मुकम्मल उन भाई की, और दाना मिस हो गया है। चलो कोई बात नहीं, ये होता है। हाँ जी बिल्कुल।